Mehsana Urban Cooperative Bank at Mehsana in Gujarat sets the right example of how architecture plays a major role in upholding the gravitas of a public building and creating a conducive workplace. As is his wont, Manil Patel considered energy savings one of the crucial guiding factors of his design. Maximum comfort zone, जो काम कर रहे हैं, उन लोगों के लिए create कर सकते हैं. So that is you can say working environment. It's like a public building. तो उनका एक जो भी होगा, वो एक dignified structure होना चाहिए. बिकॉज जो भी बैंकर जो इसके साथ बैंकिंग कर रहे हैं, दे शुड बी प्राउड ऑफ दैट बैंक दे आर डीलिंग विद दिस बिल्डिंग, दे आर डीलिंग विद दिस बैंक. सो एक मॉन्यूमेंट जैसा जैसे सोचते हैं, ऐसे सोच के उसका एक ग्रांड एलिवेशन और जो इम्पैक्ट होना चाहिए वो भी क्रिएट करना था. उसके साथ वो भी देखना था कि ग्रीन आर्किटेक्चर के हिसाब से, एनर्जी कंजर्वेशन के हिसाब से आप क्या कर सकते हो, जो हम हर एक प्रोजेक्ट में कर रहे हैं, और वो होना भी चाहिए. क्योंकि एट सोर्स आप अगर सोचोगे तो यू कैन डू लॉट ऑफ थिंग्स फॉर एनर्जी सेविंग, एनर्जी कंजर्वेशन, और आप क्लाइमेटिक कंडीशन को कंट्रोल भी कर सकते हैं, और नेचर लाइट भी आप यूज़ कर सकते हैं. सो दैट इज़ वॉट वी ट्राइड टू अचीव. कॉम्पैक्ट प्लानिंग होता है ना, तो व्हेन यू डू एनालिसिस, प्लानिंग एनालिसिस करते हैं, तो आपको सर्कुलेशन स्टडी करना पड़ता है. एंड यू डिवाइड द वर्किंग एरियाज, द रिलेशनशिप विथ ईच अदर, सो यू अवॉइड द वेस्टेज ऑफ द एरियाज. एंड मेक सो इन सच ए सर्कुलेशन, सम ऑफ द एरियाज इन सर्कुलेशन यू कैन यूज अ वेटिंग एरियाज, लॉन्स, सो दैट विल हेल्प यू टू save some of the areas and you can put in a working areas. That is how we did. So simplify the circulation, we avoid cross circulation, then you get maximum utilities areas. Aap jo bhi mera structure hai wo exposed concrete hai, without plaster or any application on it. So mera plaster, so I can save it. That is in walls, सीलिंग्स एंड एवरी वे एक्सपोज में ये बैठे कि जब आप मल्टी स्टोरी टाइप स्ट्रक्चर करते हो, तो पूरे का पूरा अगर स्ट्रक्चर आप वॉल वगैरह लो लगे, तो आप उसके साथ क्लब करोगे कॉलम के साथ और स्ट्रक्चर वैल्यूज के साथ, तो एक मोनोलिथ स्ट्रक्चर हो जाएगा, मॉनोलिथ स्ट्रक्चर. और मॉनोलिथ होने के हिसाब से उसका स्ट्रेंथ भी बढ़ जाएगा, और स्ट्रक्चर में स्ट्रक्चर कंसर्न उसका एडवांटेज लेंगे डिज़ाइन में, ठीक है. और जब आप एक्सपोज कॉन्क्रीट की बात करते हो, तो देर इज अ स्पेसिफिकेशन होता है, तो कॉन्ट्रैक्टर को एक डिसिप्लिन में काम करना होता है टू गेट द बेटर वर्कमैनशिप, अलाइनमेंट, सरफेस ट्रीटमेंट. तो वॉट एवर यू गेट इज द रिफाइंड वर्क. वी हैव प्रोवाइड अ स्क्रीन वॉल ओवर हियर. So use screen wall covers. A, you can use the daylight because of you are diffusing light, and you can avoid the glare. And due to punches, you are getting a privacy from the outside. If I keep the windows open without any curtain, nobody can see from the outside. You are not disturbed by that, but you are getting the light. Light जो होती है filter light होती है, क्योंकि you are getting a screen wall. Just 2 feet or 3 feet away from the windows. So हमारे यहाँ इतनी लाइट है, इतना प्रकाश है, तो हम कर्टन कर देते हैं. सो एंड वी डू लॉट्स ऑफ
artificial lights, everything. So in all of my project, I take care of this filter light without any glare and minimize the heat. So again, you're reducing the temperature inside in summer. So that becomes a comfort level. And you reduce your air conditioning load. And you can do, you can design according to that. When your walls are protected, external walls are protected, then our consultant takes care of it, because that's the exterior is protected by something. So the load, when they consider the load of the air conditioning, they reduce the tonnage. It's a direct application to the cost as well as energy saving, you can say it. In banking, the system is different, but when somebody is working inside, he have the comfort level of all air circulation, the temperature, lighting, and his table design and chair design. And in sitting areas, how environment he gets. So the feeling of working environment, and he would like to work there, he would like to be there. That is the how you space plan, because you are not designing a building, you are designing a space. Aapki jo diwal hoti hai, partition hota hai, that are the elements those who are helping you to create the space. So in small space, it's very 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 interesting how to make people they feel like we are not small space, but it's a big space. So then you can use some number of materials like that. The pleasant color is there. They feel proud of the space they are working. Everyone. Either the chairman or the clerk. It was a challenging design to execute, but MN Aluminium made a splendid job of it. आर्किटेक्ट साहब ने मेरे को पहले ड्राइंग दिया कि मेरे को इस तरह से कुछ डिफरेंट करना है. वो रेगुलर एल्युमिनियम कंपोजिट पैनल लगता है सीधा एल्युमिनियम लगा के उसके ऊपर क्लेड करते हैं. उनको वैसा नहीं चाहता, वो क्या एल्युमिनियम का बॉक्स बनता है, फिर उसमें वाइब्रेशन आता रहता, डायरेक्ट हम ऐसे भी लगाए तो. ये हमने वो कॉम्बिनेशन दिया पार्टीशन का और हेडलाइन ग्रू दिया है, जैसे वो लगे मॉड्यूलर फर्नीचर जैसा लोग. ये कॉस्ट हो रहा है फर्नीचर से 60% कम उसका कॉस्ट आता है और 80% अपने स्पीड से काम ख़त्म कर सकते हैं. तो उनको ऐसा कॉम्बो चाहिए था कि टाइम कम ले, कॉस्ट इफेक्ट करे और लगे हमारा मॉड्यूलर फर्नीचर जैसा. कि फर्नीचर जैसा आपने सारे फोटो देखे होंगे तो शायद उसमें हर एक फर्नीचर की तरह से उन्होंने ट्रीट किया है. हर एक चेयरमैन के वहाँ से या कोई भी जगह से, चेयरमैन का, डायरेक्टर्स का भी सारा उसमें ये अपना लगा हुआ है. और मिनिमम उसका अपने एप्लीकेशन में देखो तो उसमें हेयरलाइन ग्रू है हर एक में, इंटीरियर का हेयरलाइन ग्रू दिया हुआ है. 45 डिग्रीज में हर एक एजिस हमने 45 डिग्रीज हर एक एसीबी को कॉर्नर कट करके 45 डिग्रीज में मिला के किया है, ताकि आप नॉर्मल पर्सन उसको छुए बिना बोल नहीं सकता कि लेमिनेट्स है या एल्युमिनियम कंपोजिट पैनल है. आपको हर एक कॉर्नर देख लो तो उसको प्रॉपरली मोल्डिंग करके जैसे फर्नीचर वर्क होता है इसी हिसाब से किया हुआ है. और बैक साइड हार्ड सपोर्ट है, सीमेंट सीट हुए. सीमेंट सीट मतलब मिट्टी के हमने एसीबी एल्युमिनियम कंपोजिट पैनल लगाया हुआ है. वुडन का जो कॉस्ट आ रहा है उसमें विनियर ले लो या कुछ भी ले लो, उसके मुकाबले आपको मिनिमम 60% सेव रहेगा. स्ट्रेंथ वही मिल रही है, आपने वो स्ट्रेंथ देखा हो तो 3.3 मीटर का हाइट से वो सारे पार्टीशन की. उसमें हमने कॉम्बिनेशन सेरा बोर्ड जो जाइक्रोन का है वो और एसीपी का दोनों का कॉम्बिनेशन करते हुए किया है. कॉस्ट सेव हो जाएगी, आपके सारे केबल्स इनसाइड सारे रन होंगे. इन केस मेंटेनेंस आता है तो भी आप इजीली कर सकते हो. दूसरा फायर प्रूफ हो जाएगा, सीमेंट सीट आ जाएगी, जो भी होगा कुछ भी फायर हुआ वो फायर प्रूफ रह जाएगा एल्युमिनियम का. दूसरा उसको जो पेस्टिसाइड है वो कोई प्रॉब्लम नहीं किया जाएगा.
कोई भी, हाँ कुछ भी कर लो, कटिंग्स देख लो लाइट्स के, वो प्रॉपर लाइट के कटिंग्स के साथ उसको यूज़ कर सकते हो कोई भी। अभी उसमें एड ऑन हम उसका लोड भी हमने कैपेबल किया था, अब उसको कितना भी हम वहाँ पे एक ही एसी लगाए 2 टन का, अभी उसमें हम चारों साइड वॉल पे लगाओ या एक ही वॉल पे हम 4 एसी हैंग करके देखा हुआ, वो पूरा कैलकुलेशन करके उसके बाद इंस्टॉल किया हुआ है उसका स्ट्रेंथ के साथ। वैसे जैसा फर्नीचर्स में कर सकते हो वो सारा चीज़ उसमें डाला हुआ है, ग्लास आया है बीच में, नीचे एल्युमिनियम कंपोजिट पैनल है, ऊपर एल्युमिनियम कंपोजिट पैनल है, साइड में वर्टिकल भी ग्लास है, तो विजिबिलिटी भी हमने पूरा क्लियर करते हुए वो किया है। सारे इसके सारे डायरेक्टर्स कैबिन हमने एल्युमिनियम कंपोजिट पैनल में करवाए हैं, उसमें कलर का कोई प्रॉब्लम नहीं, कभी भी आओ वैसे का वैसा रहेगा, पानी कितना भी डाल दो वो सारा, काफ़ी सारे हमने उनको अलाइनमेंट दे के उसके बाद उन्होंने प्रॉपरली कंप्लीट करके स्ट्रेंथ कैलकुलेशन किया हुआ है। आप उसको जोर से धक्का दे दो ना, धक्का दो तो भी वैसा का वैसा मोमेंटम में रहेगा। कॉपर लिफ्ट के अंदर और मेन एंट्रेंस गेट के जो भी सारी अपना फ्लोर आएगा उसमें 2 साइड से एंट्री है और दोनों साइड पे कॉपर है।